अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दोस्तों, आज साइंस काफ़ी हद तक एडवांस हो चुकी है। इतना एडवांस कि हम आसमानों, ज़मीन और समंदर की गहराइयों में भी किसी हद तक झांकने में कामयाब हो चुके हैं। हमारी ज़मीन का 70% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है। इसका ज़्यादातर हिस्सा यानी समंदर पूरी ज़मीन के 3/4 हिस्से पर फैला हुआ है। साइंसदानों का मानना है कि हम आज खला के बारे में बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन अगर इस नॉलेज का मवाजना समंदरों के साथ किया जाए तो उनके बारे में हम कुछ भी नहीं जानते कि इनकी गहराइयों में क्या क्या राज और समुद्री मखलूक़ात पोशीदा हैं। क्योंकि रिसर्चर्स के मुताबिक वो सिर्फ 5% समुद्री हिस्से को ही खोज पाए हैं, जिसमें 14% समुद्री जानवरों की नस्ल से वो वाकिफ़ हैं। इन मखलूक़ात के अलावा समंदर की गहराइयों में क्या छुपा है वो बिल्कुल नहीं जानते और जानना भी नहीं चाहते, क्योंकि इसके इंकशाफात आपके होश उड़ा देंगे। आज हम आपको इन्हीं समुद्री गहराइयों में ले जा रहे हैं, जहां साइंसदानों के मुताबिक 15 लाख साल पहले मौजूद समुद्री मखलूक़ात अब तक मौजूद हो सकती हैं। समंदर की सबसे गहरी जगह जो अब तक दरियाफ्त की गई, इसका नाम है मैरियाना ट्रंच, और ये पैसिफिक ओशन में पाए जाने वाला एक बहुत बड़ा गड्ढा है जो 2550 किलोमीटर तक फैला हुआ है। इसकी गहराई तकरीबन 8 किलोमीटर है, मगर इसके अंदर झांकने पर एक और गहरा गड्ढा मौजूद है जो 3 किलोमीटर मजीद गहरा है। साइंटिस्ट ने अब तक समंदर की गहराइयों में कोई भी स्ट्रक्चर ऐसा नहीं देखा था जो 11 किलोमीटर तक गहरा हो, क्योंकि ज़मीन पर मौजूद सबसे ऊंचा पहाड़ 8.8 किलोमीटर ऊंचा है, यानी माउंट एवरेस्ट। अगर इसे भी इस गड्ढे में डाल दिया जाए तो ये 2 किलोमीटर गहराई में डूब जाएगा। ब्रिटिश रॉयल नेवी के HMS चैलेंजर ने 1842 में पहली बार मैरियाना ट्रंच की खोज की। इसी मुनासबत से इसका नाम चैलेंजर डीप रखा गया है। तब से इंसानी फितरत इसे मजबूर करती रही कि वो समंदर की अब तक की दरियाफ्तशुदा सबसे गहरी जगह पर जाकर झांकने की कोशिश करे कि आखिर वहाँ क्या मौजूद हो सकता है जो अब तक तमाम इंसानियत की पहुँच और नज़रों से हज़ारों या लाखों साल से दूर है। ये समुद्री हिस्सा मुकम्मल तौर पर अंधेरे से ढका हुआ है और यहाँ पानी का प्रेशर इस कदर ज़्यादा है कि एक हाथी को एक स्टैम्प पेपर पर खड़ा कर दिया जाए। मतलब बिना किसी प्रोटेक्शन के ये प्रेशर आपको क्रश करके रख देगा। लेकिन ज़िंदगी यहाँ भी मौजूद है। हॉलीवुड के मशहूर फिल्म डायरेक्टर जेम्स कैमरॉन, जो टाइटैनिक और अवतार जैसी मूवीज़ के डायरेक्टर हैं, इनके दिल में इस तजस्सुस ने जन्म लिया कि समंदर के सबसे गहरे हिस्से में आखिर क्या मौजूद हो सकता है। लिहाजा उन्होंने 1898 मीटर समंदर की गहराई में एक सबमरीन भेजी, जिसे डीप सी चैलेंज मिशन का नाम दिया गया। मगर इंसानों की तरफ से सबसे पहले समंदर के गहरे तरीन हिस्से तक 1960 में पहुंचा गया, जिसकी गहराई 10,916 मीटर थी, ताकि पता चला जाए कि यहाँ पर क्या कुछ मौजूद हो सकता है। यही जुफ्तजू आखिरकार 23 जनवरी 1960 को इस वक्त हकीकत का रूप धार गई, जब लेफ्टिनेंट डॉन वेलिश और जैक पैकर्ड ने इसकी गहराइयों में जाने की तैयारी की। ये इंतहाई मुश्किल काम था, जिसमें कुछ भी गलत हो सकता था और जान भी जा सकती थी। ये दोनों एक अंडर वाटर सबमरीन में बैठे और मैरियाना ट्रंच की गहराई में लगातार 5 घंटे तक जाते रहे। आखिरकार जब वो नीचे पहुंचे तो इन्हें गुप्त अंधेरे के सिवा कुछ नजर न आया। यहाँ उन्होंने ऐसे नए और हैरत अंगेज समुद्री जानवर देखे जो आज से पहले कभी नहीं देखे थे। लेकिन ये लोग यहाँ पर सिर्फ 20 मिनट तक ही रुक पाए, क्योंकि इनके सबमरीन की विंडो वाटर प्रेशर की वजह से क्रैक होकर टूटने लगी। लिहाजा इन्हें वापस जाना पड़ा। इससे यह जाहिर हो गया कि समंदर की 11 किलोमीटर गहराई में एक अलग समुद्री दुनिया आबाद है और यहाँ भी जिंदगी मुख्तलिफ शक्लों में फल फूल रही है। लेकिन ये जिंदगी ज़मीन के माहौल से जुड़ी हुई नहीं है। यानी अगर ज़मीन पर कोई तबाही हो तो इसके माहौल के असरात समंदर की इन गहराइयों पर नहीं पड़ेंगे जहाँ ये मखलूक़ात मौजूद हैं। लिहाजा ये इंसानों या दूसरी ज़मीनी मखलूक़ात के मुकाबले में सर्वाइव कर सकती हैं, सिवाय इस सिचुएशन के कि समुद्री पानी ही इंटॉक्सिकेटेड यानी जहरीला हो जाए, जो कि मुमकिन नहीं। जैक पैकर्ड ने बताया कि मैंने सबमरीन की विंडो से लाइट के जरिए देखा कि एक बहुत बड़े दांतों वाली कोई चीज़ जो ब्लू व्हेल से भी बड़ी थी हमारा पीछा कर रही थी, लेकिन मैं उसे ठीक से देख नहीं पाया। कुछ देर हमारा पीछा करने के बाद वो अचानक समंदर में गायब हो गई। हम दोनों लोग बहुत घबरा गए थे, क्योंकि अगर हमारे गुजरने का रास्ता टूट जाता या सबमरीन का कोई नुकसान होता तो इन्हीं समुद्री गहराइयों में बिना किसी मदद के हमारी मौत हो जाती। ये अनडिस्कवर्ड जानवर क्या था वो नहीं जानते,
लेकिन इस चीज़ को मेक श्योर करने के लिए 1985 में एक बार फिर से एक टेस्ट व्हीकल को 11 किलोमीटर नीचे मैरियाना ट्रेंच में भेजा गया। इस बार इस व्हीकल को लोहे की रस्सियों से बांधा गया ताकि इसकी पकड़ मजबूत रहे। लेकिन जैसे ही ये व्हीकल गहराई में पहुंची, कुछ ही देर में किसी चीज़ ने इस व्हीकल को दबोचकर अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया। लिहाजा इस व्हीकल को वापस खींचने की कोशिश की गई, लेकिन ये अपनी जगह से हिल नहीं रही थी। कुछ घंटे के बाद जब वो जानवर थक कर या बेजार होकर आगे चला गया तो इस व्हीकल को वापस खींच लिया गया। मगर रिसर्चर्स ये देखकर दंग रह गए कि वो पूरी तरह से तबाह हो चुकी थी। इस पर किसी जानवर के दांतों के बड़े बड़े निशान थे, यानी किसी बहुत बड़े जानवर ने इसे खाने की कोशिश की। दांतों के साइज और खींचने की ताकत से यह अंदाजा लगाया गया कि समंदर के इस कदर गहरे हिस्से में जहां 99% तक कोई भी जमीनी या समुद्री मखलूक 1 सेकंड भी नहीं रुक सकती, वहां दुनिया के लाखों साल पुराने ऐसे जानवर मौजूद हो सकते हैं जो डायनासोर्स के ज़माने में तबाही से बचकर समंदर की इन गहराइयों में छुप गए और आहिस्ता आहिस्ता इस माहौल को अडॉप्ट कर लिया। लेकिन साइंस आज इस काबिल हुई है कि इनकी दुनिया में जाकर झांक पाए। ये जानवर आज से 15 लाख साल पहले ज़मीन पर मौजूद दुनिया के सबसे बड़े मगरमच्छ मोजेसोरस या फिर आज के ज़माने की ग्रेट वाइट शार्क से 50 गुना ज़्यादा ताकतवर मेगलाडॉन शार्क भी हो सकती है, जिन्हें नापैद समझ लिया गया था। मेगलाडॉन का मतलब है बड़े दांत, क्योंकि इसके दांत 7 इंच लंबे थे, जिन्होंने अपने ज़माने में समंदरों के पानियों पर राज किया। लेकिन साइंसदानों का मानना था कि वो खुराक की कमी की वजह से कई हज़ार साल पहले नापैद हो चुकी है। लेकिन क्या वो आज भी समंदर की गहराइयों में जिंदा है, जहां हम इंसान अभी तक पहुंच ही नहीं पाए? बहुत से साइंसदानों का मानना है कि इन तमाम जानवरों की बजाय ये कोई अलग मखलूक है, क्योंकि इतने बड़े साइज के जानवर इतने गहरे समुद्री प्रेशर का सामना बिल्कुल नहीं कर सकते और ना ही छोटे जानवरों को खाकर जिंदा रह सकते हैं। लेकिन ये हम इंसानों की सिर्फ सोच है, क्योंकि हकीकत इससे मुख्तलिफ भी हो सकती है। हो सकता है कि ये समुद्री जानवर भटक कर इस समुद्री गहराई में आ गया हो, जिसे बाद में कभी नहीं देखा गया, क्योंकि हमने समंदर के 95% हिस्सा को अभी तक डिस्कवर ही नहीं किया। इस नज़रिए को मजीद तकवीत उस वक्त मिली जब 1977 में पहली बार पैसिफिक ओशन में साइंटिस्ट ने अंडर वाटर माइक्रोफोन्स के जरिए एक ऐसी फ्रीक्वेंसी की आवाज़ रिकॉर्ड की जो ब्लू व्हेल के साइज से भी कोई बड़ा जानवर लग रहा था, क्योंकि ये आवाज़ 6000 किलोमीटर दूर से आ रही थी, जबकि ब्लू व्हेल की आवाज़ 1500 किलोमीटर से ज़्यादा सफ़र नहीं कर सकती। यानी ये जानवर ब्लू व्हेल से भी 5 गुना ज़्यादा बड़े साइज का था, जो कि होश उड़ा देने वाली बात है, क्योंकि ब्लू व्हेल 120 फुट लंबी और 200 टन से ज़्यादा वजनी होती हैं। इसीलिए इससे 5 गुना ज़्यादा बड़ा जानवर कोई सी मॉन्स्टर ही हो सकता है, जो आज तक सिर्फ एक फर्जी किरदार ही समझे जाते थे, मसलन लिवाइथन। साइंटिस्ट ने यह भी थ्योरी दी है कि मुमकिन है कि कोई बर्फानी पहाड़ टूटकर समंदर में गिरा हो, जिसकी आवाज़ को हम सी मॉन्स्टर की आवाज़ समझ रहे हों। लेकिन यह भी एक थ्योरी है जिसके बारे में हम यकीन से कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि समंदर की इन गहराइयों को मजीद जानने के लिए हमें मजीद कई सालों की रिसर्च और खोज अभी करना होगी। मुझे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी और आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी इस इन्फॉर्मेशन को ज़रूर शेयर कीजिए। मज़ीद इस तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।